यकीन करो कि तबाही का मंजर है। नारंग साइड काला खताई लोगों की फसलों का बहुत ज़्यादा नुकसान होया। देखो बर्फ कितनी बर्फ, एक एक फुट बर्फ पै गई है जनाब। हाल चेक कर सकते जनाब, तो आ जा। लहराती हुई राहें, खोले हुए हैं बाहें, ये हम आ गए हैं।